बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम टू माय चैनल विद अनदर लेक्चर। आज के इस लेक्चर में आपको कुछ ऑकवर्ड सिचुएशंस, कुछ ऑकवर्ड आपके जेस्चर्स जो होते हैं, फिजिकल जेस्चर्स, उसके बारे में वोकैबुलरी वर्ड्स सिखाऊंगी और उससे रिलेटेड सेंटेंसेस भी। और ये वो वर्ड्स हैं जो कि आप यूजुअली नेट पे सर्च करते हैं और ये मोस्ट सर्च वर्ड्स हैं जो कि आपको इंटरनेट पे आप सर्च करते हैं और जो आपको बहुत मुश्किल से मिलते हैं। तो स्नोर, स्नोरिंग, हमारा पहला वर्ड है स्नोर, स्नोरिंग, खराटे लेना या खराटे। My friend snores loudly at night. My friend snores loudly at night. मेरा दोस्त रात को ऊंचे खराटे लेता है। My friend snores loudly at night. मेरा दोस्त रात को ऊंचे खराटे लेता है। मुझे इसकी रात के वक्त ऊंचे खर्राटे लेने की आदत से नफ़रत है। तो इसको हम इंग्लिश में कैसे कहेंगे? I hate his habit of snoring at night. I hate his habit of snoring at night. Right? Habit कहते हैं आदत को। Squirting कहते हैं कुल्ली करना या पिचकारी मारना। जब आप मुंह में पानी भरते हैं और उसको आप ज़मीन पे फेंकते हैं तो उसे squirting कहते हैं। इसने अपने मुंह को पानी से भरा और दोस्त पर पिचकारी मार दी। He filled his mouth with water and squirted it on his friend. He filled his mouth with water and squirted it on his friend. इसने अपने मुंह को पानी से भरा और दोस्त पर पिचकारी मार दी। He filled his mouth with water and squirted it on his friend. Right? Spit and spitting, थूक फेंकना, थूकने को कहते हैं, ठीक है? Don't spit here and there. Don't spit here and there. यहाँ वहाँ मत थूको। Don't spit here and there. यहाँ वहाँ मत थूको। Don't spit on the floor. Don't spit on the floor. फर्श पर मत थूको। His habit of spitting on floor is disgusting. His habit of spitting on floor is disgusting. उसके फर्श पर थूकने की आदत काबिले नफ़रत है। His habit of spitting on floor is disgusting. Yawn and yawning, जमाई या जमाई लेने को कहते हैं yawn, yawning. Cover your mouth when you cough, sneeze or yawn. Cover your mouth, अपने मुंह को ढांप लो या ढक लो। When you cough, जब तुम खांसी करो, sneeze, छींक मारो, और yawn या जमाई लो। Right? तो cover your mouth when you cough, sneeze or yawn. जब तुम खांसी करो, छींक मारो या जमाई लो तो अपने मुंह को ढांप लो या ढांक लो। अपने मुंह को ढांप लो जब तुम खांसी करो, छींक मारो या जमाई लो। Cover your mouth when you cough, sneeze or yawn. Stretching, stretching, अंगड़ाई लेना। Stretching खींचने को भी कहते हैं। After a long sitting, he took a long stretch. After a long sitting, he took a long stretch. देर तक बैठे रहने के बाद इसने एक लंबी अंगड़ाई ली। After a long sitting, he took a long stretch. देर तक बैठे रहने के बाद इसने एक लंबी अंगड़ाई ली। Don't stretch or yawn during lectures. Don't stretch or yawn during lectures. अंगड़ाइयाँ या अंगड़ाई और जमाई मत लो लेक्चर्स के दौरान। Belching, डकार। बेल्चिंग कहते हैं डकार मारने को या डकार को। वो हर खाने के बाद ऊंची डकार मारता है। वो हर खाने के बाद ऊंची डकार मारता है। He belches loudly after every meal. He belches loudly after every meal. वो हर खाने के बाद ऊंची डकार मारता है। He belches loudly after every meal. He belches loudly after every meal. Right? Swishing, कुल्ली के लिए मुंह में जो आप पानी डालते हैं और उसको फिर मुंह में घुमाते हैं और एक आवाज़ निकालते हैं, उसको स्विशिंग कहते हैं। जैसे आप माउथ वॉश मुंह में डालते हैं और आप उसको मुंह में डाल के घुमाते हैं और एक आवाज़ से पैदा होती है, उसे स्विशिंग कहते हैं। मुंह में पानी डाल के उसको घुमाने को हम स्विशिंग कहते हैं। Swish some salty water in your mouth for 2 minutes. Swish some salty water in your mouth for 2 minutes. कुछ नमकीन पानी अपने मुंह में 2 मिनट के लिए घुमाओ। Right? Or you can say
कि you should use some mouthwash and you should try it and you should swish in your mouth for 2 minutes and then you should squid it out. Rinse, rinse, धोकर साफ करना, पानी से साफ करना, धोकर किसी चीज़ को उतारना उसे rinse कहते हैं. पानी से साफ करना, पानी से धोना, rinse. Rinse your hair with water. Rinse your hair with water. बालों को पानी से धोकर साफ कर लो. Rinse your hair with water. Rinse your hair with water. आप ऐसे भी कह सकते हैं rinse your face with water. Blow nose. Blow nose कहते हैं नाक झाड़ने को. He took a tissue paper. उसने एक टिश्यू पेपर लिया and blew his nose loudly. He took a tissue paper and blew his nose loudly. इसने टिश्यू पेपर लिया और ऊंची आवाज़ में नाक झाड़ा. He took a tissue paper and blew his nose loudly. Go and blow your nose. Go and blow your nose. जाओ और जाकर नाक झाड़ो. Go and blow your nose. आप अक्सर बच्चों को कहते हैं go and blow your nose. Pick nose. Pick nose. Pick nose कहते हैं नाक में उंगली डाल के कुछ फाइंड आउट करना. Pick nose. Don't pick nose. नाक में उंगली मत डालो. You might have seen कि बच्चे जो होते हैं वो नाक में उंगली डालते हैं और बूगर्स निकालने की कोशिश करते हैं. तो आप बच्चों को कहते हैं don't pick nose and don't try to take out boogers from your nose. Right? तो don't pick nose. नाक में उंगली मत डालो. अब बूगर्स कहते हैं नाक में जो आपके लेसदार मादा जो ड्राई नेज़ल आपकी जो वैक्स होती है उसको बूगर कहते हैं. तो डोंट पिक नोज, डोंट टेक आउट बूगर्स फ्रॉम योर नोज. मर्मर बड़बड़ाना. मर्मर बड़बड़ाना. The patient murmured in the state of unconsciousness. The patient murmured in the state of unconsciousness. मरीज बेहोशी की हालत में बड़बड़ाया. अनकॉन्शियसनेस होता है बेहोशी, कॉन्शियसनेस होता है होश, शऊर में होना, होश में होना, और अनकॉन्शियसनेस होता है फेंट हो जाना, बेहोश हो जाना. गार्गल. गार्गल कैसे प्रोनाउंस करेंगे? गागल. गागल कहते हैं गरारे करने को. गागल. You should gargle with lukewarm water daily. You should gargle with lukewarm water daily. Lukewarm water होता है नीम गर्म पानी. Lukewarm नीम गर्म. तो you should gargle with lukewarm water daily. तुम्हें रोज़ाना नीम गर्म पानी से गरारे करने चाहिए. You should gargle with salty water. तुम्हें नमकीन पानी से गरारे करने चाहिए. तो आप इससे बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं. Flame. Phlegm. Phlegm कहते हैं बलगम को. म्यूकस इसको भी बलगम कहते हैं. ये दोनों वर्ड्स जो हैं ये बलगम के लिए यूज़ किए जाते हैं. फ्लैम एंड म्यूकस. द ओल्ड मैन वॉज स्पिटिंग म्यूकस ऑन रोड. द ओल्ड मैन वॉज स्पिटिंग म्यूकस ऑन रोड. अब सेकेंड सेंटेंस पे देख लीजिए. द ओल्ड मैन वॉज स्पिटिंग फ्लैम ऑन रोड. तो यहाँ पे मैंने स्पिटिंग लगाया और नीचे वाले सेंटेंस में मैंने फ्लैम लगाया है. दोनों का मतलब है बलगम. तो बूढ़ा आदमी सड़क पर बलगम थूक रहा था. बूढ़ा आदमी सड़क पर बलगम थूक रहा था. The old man was spitting mucus on road. The old man was spitting phlegm on road. बूढ़ा आदमी सड़क पर बलगम थूक रहा था. Saliva. Saliva थूक को कहते हैं. राइट? थूकने को नहीं बल्कि saliva थूक को कहते हैं. His tuberculosis was diagnosed by his saliva. His tuberculosis was diagnosed by his saliva. Tuberculosis होता है TB, right? TB को हम tuberculosis कहते हैं. His tuberculosis was diagnosed by his saliva. उसकी TB की थूक से तशखीस हुई. Hiccup. Hiccup हिचकी को कहते हैं. इसे शदीद हिचकियाँ आ रही हैं. इसे शदीद हिचकियाँ आ रही हैं. He is having severe hiccups. He is having severe hiccups. उसे शदीद हिचकियाँ आ रही हैं. So friends, it was all about today's video, and if you like my video, please hit like button and subscribe my channel, and till next video, Allah Hafiz and see you again.